नमस्कार दोस्तों, ये कंप्रेसर मशीन का ब्लॉक है। बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था दोस्तों मशीन, तो इसको ओपन किए हम लोग। तो इसमें पता चला कि इसका पिस्टन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा था। पूरा पिस्टन चिपक गया था इसमें। जैसे ही इसका पंखे को घुमाते थे तो बहुत ज़्यादा ज़ोर से आवाज़ आता था, जिसके कारण इसको ओपन किए हैं। आयल था इंजन कंप्रेसर मशीन में, इसके इंजन में, फिर भी आवाज़ कर रहा था। तो इसको ओपन किए हैं, देख सकते हो आप लोग। इसका क्रैंक भी फ्री है, आयल भी बना, देख सकते हो आप लोग। तो अभी इसको बनाएंगे दोस्तों। देख सकते हो फ्री है क्रैंक। अगर आप लोग के साथ भी ऐसा है तो कमेंट कीजिए दोस्तों।